हाय दोस्तों, मैं गोलू हूँ। मैंने कल आपको बारिश वाली वीडियो दिखाई थी ना, मैंने उससे भी ज़बरदस्त सॉलिड वीडियो दिखाने वाला हूँ आपको। तैयार हो जाइए गोलू की वीडियो देख। मैं अपनी दादी को माचिस देने आया था। देखिए देखा यहाँ पर कैसे धुआं है और कितने उधर आग लग गई है। तो इसलिए मैं कहता हूँ सेफ्टी रखिए और अपने घर में सेफ्टी रखिए। सेफ्टी रखिए अपने घर में, दरवाजे और खिड़कियाँ बंद रखिए। बाय दोस्तों, बाय बाय।